करती हूँ कि आप लोग इस वीडियो को देखने से पहले 4 लेक्चर ज़रूर देख लें, जिसमें सबसे पहला जो लेक्चर है लेक्चर नंबर 1, इसमें मैंने रिमोट सेंसिंग क्या होती है वो बताया है। ठीक है, उसे सबसे पहले आप वॉच करें। उसके बाद लेक्चर नंबर 5 को वॉच करें। ठीक है, जो जिसमें मैंने बताया आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन क्या होती है। ठीक है, उसमें आपको माइक्रोवेव रेडिएशन क्या होती है वो उसका कंसेप्ट मिल जाएगा, और साथ ही साथ में आपको उसका कंसेप्ट मिल जाएगा वेवलेंथ क्या होती है और वगैरह वगैरह। ठीक है, उसके बाद लेक्चर नंबर 4 जो है उसके 2 पार्ट्स हैं, दोनों पार्ट्स को आप वॉच करेंगे। जिसमें पार्ट नंबर 1 है उसमें मैंने आपको प्लेटफॉर्म्स बताया है कि प्लेटफॉर्म्स क्या होते हैं, और लेक्चर नंबर 4 का जो सेकेंड पार्ट है उसमें मैंने बताया है सेंसर्स क्या होते हैं, एक्टिव सेंसर क्या होते हैं, पैसिव सेंसर्स क्या होते हैं। ठीक है, उसे डिटेल में डिस्कस किया है। तो आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि इस वीडियो को देखने से पहले आप इन वीडियोस को ज़रूर देखें, ताकि मैं इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ उन टर्म्स का यूज़ करूँगी, उन कंसेप्ट को नहीं समझाऊँगी। तो अगर आप पहले की ये चारों वीडियोस देख लोगे तो आपको वो टर्म्स जो हैं वो क्लियर रहेंगे, तो इससे आपको जो समझने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। तो इसीलिए पहले आप इन चारों वीडियोस को देखिएगा, उसके बाद माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग की वीडियो को देखिएगा। सो शुरुआत करते हैं माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग। तो फर्स्टली देखते हैं माइक्रोवेव। माइक्रोवेव क्या होता है? माइक्रोवेव क्या है? आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम की क्या है, एक रेडिएशन है जिसकी कुछ स्पेसिफिक वेवलेंथ है। ठीक है, तो सिंपली समझ लीजिए, नहीं और आसान करके समझ लीजिए कि माइक्रोवेव आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम की एक वेवलेंथ है। ठीक है, जो हमारा जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम जो होता है वो जो है, यहाँ पर जो डायग्राम आपको दिख रहा है यही है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, जिसमें आपका जो है गामा, एक्सरेज, अल्ट्रावायलेट रेज, विजिबल, इंफ्रारेड, माइक्रोवेव्स और रेडियो वेव्स और लॉन्ग वेव्स, ये सब क्या है, कुछ स्पेसिफिक वेवलेंथ्स हैं जिन्हें अरेंज किया गया है शॉर्ट वेव से लेकर लॉन्ग वेव तक। ठीक है, सबसे शॉर्ट जो वेवलेंथ होती है वो गामा रेज की होती है, और जो सबसे लॉन्ग होती है वो रेडियो वेव्स की होती है। ठीक है, तो गाइज इसीलिए मैंने कहा था कि आपको पहले लेक्चर नंबर 5 जो है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, जो पूरा प्रीवियस लेक्चर है, पहले उससे वॉच कर लोगे तो आप वेवलेंथ आपको क्या होती है वो पता रहेगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन क्या होता है वो पता रहेगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम क्या होता है वो पता रहेगा, तो आपको जल्दी समझ आएगा। तो प्लीज़ अभी तक वॉच ना किया हो तो मैं अभी भी रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप पहले जाके उससे वॉच करें। ठीक है, तो हम दोबारा अपने टॉपिक पे आते हैं, माइक्रोवेव। हम लोग माइक्रोवेव क्या है, अभी मैंने आपको बताया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम की एक वेवलेंथ है जिसका जो रेंज है, ठीक है, वेवलेंथ के टर्म्स में अगर हम बात करें, उसका जो वेवलेंथ है वो है 1 सेंटीमीटर से लेके 1 मीटर तक। यहाँ पे देखो 1 सेंटीमीटर से लेके 1 मीटर तक आपके माइक्रोवेव का क्या है, वेवलेंथ है। ठीक है, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, रिमोट सेंसिंग। अब थोड़ा सा रिमोट सेंसिंग को देख लेते हैं। रिमोट मतलब क्या होता है, कोई भी चीज़ जो आपसे दूर हो, एनीथिंग विच इज़ फार अवे, कोई भी चीज़ जो आपसे दूर हो। और सेंसिंग मतलब क्या होता है, टू गेटिंग इंफॉर्मेशन, टू कलेक्ट डेटा, और कुछ भी कह सकते हैं आप लोग। सिंपली रिमोट सेंसिंग मतलब दूर से किसी भी चीज़ के बिना कांटेक्ट में आए हुए जब आप उसकी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हो, ठीक है, उससे इंफॉर्मेशन को एक्वायर करते हो, तो आप उसे रिमोट सेंसिंग कहते हैं। पर माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग में क्या होता है कि जब आप माइक्रोवेव का इस्तेमाल करके, आप कोई रेडिएशन इस्तेमाल नहीं करोगे, जितने भी आपके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में बाकी जो आपके रेडिएशन है लाइक गामा, एक्सरेज, अल्ट्रावायलेट, विजिबल, इंफ्रारेड, इसमें से किसी का भी इस्तेमाल नहीं करोगे, सिर्फ और सिर्फ माइक्रोवेव रेडिएशन का इस्तेमाल करोगे। ठीक है, किसी दूर की या किसी भी चीज़, किसी भी ऑब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन को लेने के लिए, एक्वायर करने के लिए, विदाउट उसके कांटेक्ट में आए। ठीक है, तो आप उसे माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग कहोगे। इन सिंपलर वर्ड्स आप कह सकते हो कि माइक्रोवेव रेडिएशन का इस्तेमाल करके किसी भी ऑब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना विदाउट उसके कांटेक्ट में आए, वो है माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग। ठीक, अब बात करते हैं माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग की डेफिनेशन की। तो सिंपली लिख सकते हैं आप लोग, दैट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन इन विच माइक्रो wavelength is used in remote sensing to provide useful information about Earth's atmosphere, land and ocean। मतलब
इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का माइक्रोवेव वेवलेंथ वाला रीजन का इस्तेमाल किया जाता है रिमोट सेंसिंग में, ठीक है, अर्थ के एटमॉस्फेयर, लैंड और ओशन की यूजफुल इंफॉर्मेशन को एक्वायर करने के लिए, प्राप्त करने के लिए, तो आप उसे माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग कहते हो, ठीक है। सिंपली अगर आपको डेफिनेशन देनी है विद रिस्पेक्ट टू माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग, देन आप ये डेफिनेशन लिख सकते हो, ठीक है। नाउ आगे बढ़ते हैं। Microwave radiation wavelength is that range from about 1 mm to 1 millimeter to 1 meter, ठीक है। जो माइक्रोवेव रेडिएशन जो होती हैं उनका वेवलेंथ के अगर हम रेंज की बात करें तो 1 मिलीमीटर से 1 मीटर तक होता है, जितना मैं भी पुराना प्रीवियस बता चुकी हूँ। यहाँ पे देखो ये पूरा आपका क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, ठीक है। अब इसमें आप माइक्रोवेव को स्पेसिफिकली देखो, माइक्रोवेव तो ये जो है ये 1 मिलीमीटर से लेकर शुरू होता है 1 मीटर तक नियर अबाउट, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई होगी, ठीक। और पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के टर्म्स में बात करें, ये तो हम लोग वेवलेंथ के टर्म्स में बात कर रहे हैं, ठीक है, कि वेवलेंथ क्या होती है वो मैंने पुराने लेक्चर में बता रखा है, तो इसमें मैं डिफाइन नहीं करूँगी, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी के टर्म्स में बात करें तो ये जो है 40,000 हर्ट्ज से लेकर आपके 300 हर्ट्ज तक आपकी होती है, ठीक है, माइक्रोवेव रेडिएशन का रेंज, ठीक। अब क्या है कि ये लॉन्ग वेव होती हैं, ठीक है। बाकी सबके कंपैरिजन में बात करें, अगर आप यहाँ पर देखो डायग्राम में, तो अगर आप विजिबल को देख लो, इंफ्रारेड को देख लो, ठीक है, और उसके बाद आती है माइक्रोवेव, ठीक है। तो इसकी वजह से ये माइक्रोवेव जो होती है वो लॉन्ग वेव्स होती हैं इन कंपैरिजन टू विजिबल, इंफ्रारेड और बाकी जो ऊपर के हैं उनके कंपैरिजन में ये ज़्यादा लॉन्ग वेव्स होती हैं। तो जिसके कारण जो है ये आपके हर एक वेदर कंडीशन में किसी भी रिस्ट्रिक्शंस के बिना, किसी भी क्लाउड, जैसे क्लाउड्स एक रिस्ट्रिक्शन है, रेन हो रही है, तो ऐसे कंडीशन में आप क्या करोगे, आपकी जो इमेजेस लोगे बाकी सबसे तो वो क्लियर नहीं आएंगी। बाकी सबसे अगर आप डेटा कलेक्ट करने की कोशिश करोगे, अगर आपको बहुत ज़्यादा क्लाउडी सा मौसम है या फिर बहुत ज़्यादा बरसात हो रही है, तो ऐसे कंडीशन में जब आप क्या करोगे, अर्थ की जो इमेज लोगे तो वो क्या है कि वो क्लियर नहीं आएगी, तो आपको सही जो डेटा है वो नहीं मिलेगा। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, माइक्रोवेव रेडिएशन का, माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग का यूज़ करते हैं। बिकॉज जो माइक्रोवेव जो होती हैं वो लॉन्ग वेव्स होती हैं, ठीक है, जिनकी जो वेवलेंथ होती है वो होती है 1 मिलीमीटर से लेके 1 मीटर तक, ठीक है। और यही जो स्पेशल क्वालिटी है इसकी, यही क्या करती है, आपके हर वेदर कंडीशन में, हर टाइप के वेदर कंडीशन में, चाहे क्लाउड्स बहुत ज़्यादा हो, चाहे बारिश हो रही हो, कुछ भी हो रहा हो, वो ऐसी कंडीशंस में भी आपको क्या करती हैं, सही इंफॉर्मेशन और सही इमेज लेकर देती हैं, ठीक है। माइक्रोवेव रेडिएशन, माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग। अब देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट को। नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि माइक्रोवेव्स हैव लॉन्गर वेवलेंथ। जैसा मैं अभी पीछे बता चुकी हूँ कि माइक्रोवेव की जो होती है वो लॉन्गर वेवलेंथ होती है एज कंपेयर टू द विजिबल एंड इंफ्रारेड, ठीक है। इसकी वजह से क्या होता है, जो हमारा माइक्रोवेव जो होती है उनकी लॉन्गर वेवलेंथ होती है विजिबल और इंफ्रारेड के कंपैरिजन में, तो वो क्या करती है, इसी स्पेशल क्वालिटी की वजह से वो जो क्लाउड कवर होती है, डस्ट होती है और हेज होती है, उसको वो क्या करती है, इजीली पेनिट्रेट कर देती है। दैट मीन्स कि आसानी से भेद कर आपको, सपोज यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्लाउड कवर है, ठीक है, बहुत काले बादल, बहुत आपका क्लाउड कवर हो रखा है, ठीक है, तो आप लोग अगर विजिबल और इंफ्रारेड का यूज़ करोगे रिमोट सेंसिंग के लिए, तो वो आपको सही इंफॉर्मेशन जो है उस क्लाउड के नीचे, जो आपका जो अर्थ का जो इंफॉर्मेशन आपको कलेक्ट करना है, ठीक है, उस क्लाउड कवर के नीचे आप वो विजिबल और इंफ्रारेड की मदद से नहीं कर सकते हो, क्योंकि वो शॉर्ट वेव्स होती हैं, ठीक है। और माइक्रोवेव जो है वो क्या होती है, वो लॉन्ग वेव्स होती हैं, जिसके कारण क्या होता है, वो इजीली जो क्लाउड कवर्स हैं इन्हें पेनिट्रेट कर पाती हैं, इन्हें भेद पाती हैं, ठीक है। और आपकी जो अर्थ की, जो आपकी जो सरफेस की जो आपको जो इन्फॉर्मेशन चाहिए वो आपको इजीली और एक्यूरेट और सही आपको प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। अब बात करते हैं व्हाई माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग। दैट मीन्स कि हम माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग को क्यों प्रेफर करते हैं एज कम्पेयर टू, मतलब विजिबल और इंफ्रारेड से ज़्यादा हम माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग को क्यों प्रेफर करते हैं, राइट। सो
So microwave remote sensing provides unique information on some aspect that cannot be observed by visible and infrared sensors. ठीक है, जो माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग होती है ना, वो आपको एक यूनिक इंफॉर्मेशन ही प्रोवाइड कराती है। ठीक है, एक अलग ही एस्पेक्ट में आपको एक अलग ही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराती है, जो कि आपके विजिबल और इंफ्रारेड सेंसर जो है वो आपको नहीं दे पाते हैं। ठीक है, तो एग्जांपल ले लो, फॉर इंस्टेंस सी विंड्स and wind direction in which are derived from frequency characteristic, Doppler effect, polarization, backscattering etc. ठीक है, जैसा अभी मैं आपको बता चुकी हूँ कि जो आपकी माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग होती है वो आपको एक अलग ही इंफॉर्मेशन, एक अलग ही एस्पेक्ट में कह सकते हो, एक अलग ही एस्पेक्ट में आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराती है, जो कि आपके विजिबल और इंफ्रारेड सेंसर्स जो है वो नहीं करा पाते हैं। एग्जांपल ले लो कि सी विंड्स हो गई या फिर वेव्स की जो डायरेक्शन होती है। ठीक है, ये सब हम लोग पता लगा पाते हैं फ्रीक्वेंसी की कैरेक्टरिस्टिक्स के मतलब मदद से हम पता लगा पाते हैं विंड्स की डायरेक्शन, वेव की डायरेक्शन एंड सी विंड्स के बारे में। डॉपलर इफेक्ट्स के थ्रू पता लगा पाते हैं, पोलराइजेशन, बैक स्कैटरिंग, इन सब के थ्रू मदद से हम लोग पता लगा पाते हैं सी विंड्स को और वेव की डायरेक्शंस को। सो अगर हम लोग बात कर लें, अगर हम विजिबल और इंफ्रारेड का यूज़ करें तो उसका क्या होता है कि वो शॉर्ट वेव्स होती हैं, उनकी फ्रिक्वेंसी क्या होती है, ज़्यादा होती हैं। ठीक है, क्योंकि फ्रिक्वेंसी जो होती है, हमेशा याद रखना, आपका जो वेवलेंथ है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है आपके फ्रिक्वेंसी के। अगर वेवलेंथ ज़्यादा है तो फ्रिक्वेंसी कम होगी, अगर वेवलेंथ कम है तो आपकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी। तो जिसकी वेवलेंथ कम है, जो विजिबल है, इंफ्रारेड है, इनकी वेवलेंथ क्या है, इनकी वेवलेंथ शॉर्ट वेव्स होती है, वेवलेंथ कम होती है, तो क्या होता है, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है। तो बैक स्कैटरिंग, पोलराइजेशन, डॉपलर इफेक्ट और फ्रीक्वेंसी कैरेक्टरिस्टिक्स, ये सबको ये इतने अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाती हैं, जिनसे हम लोग क्या सी विंड्स और विंड डायरेक्शन का प्रॉपरली हम लोग इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं ले पाते हैं। बट अगर हम माइक्रोवेव का यूज़ करते हैं तो माइक्रोवेव जो होती है वो लॉन्ग वेव्स होती है, अभी मैं उसको बता चुकी हूँ। ठीक है, तो इसकी वजह से उसकी फ्रिक्वेंसी भी कम होती है और वो बाकी सारे कंडीशंस को फुलफिल करती हैं, और आप इजीली उससे सी विंड्स का और वेव का जो डायरेक्शन का जो इन्फॉर्मेशन है, डेटा है, वो आप इजीली ले पाते हो और सही से ले पाते हो। ठीक है, इसीलिए हम लोग क्या कहते हैं कि ये जो माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग है, ये स्पेशल और यूनिक तरह की इंफॉर्मेशन देती है, जो कि आपकी विजिबल और इंफ्रारेड जो है वो नहीं दे पाती हैं। ठीक है, सो अब हम बात करते हैं, ये जो माइक्रोवेव जो है, या जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि ये जो है आपके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का एक वेवलेंथ है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का एक वेवलेंथ है। ठीक है, जो कि आपका कहाँ से कहाँ तक है, जो कि आपका 1 मिलीमीटर से लेकर 1 मीटर तक के बीच में लाई करता है। ठीक है, माइक्रोवेव। बट ये जो माइक्रोवेव है, ठीक है, वो फर्दर कुछ बैंड्स में डिवाइडेड है। हम अगर पुरानी स्लाइड में देख लें, अगर पुरानी स्लाइड को, अपनी फर्स्ट स्लाइड को वापस से देख लें, तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है। ठीक है, ये पूरा इसका डायग्राम है, इसमें डिफरेंट वेव्स हैं, जैसे गामा, एक्सरेज, अल्ट्रावायलेट, विजिबल रीजन, इंफ्रारेड। ठीक है, उसके बाद से थर्मल है, आपका माइक्रोवेव है। तो सिमिलरली ये जो आपको दिख रहा है, ये 1 mm से लेकर 1 m तक। ठीक है, ये क्या है, इसके बीच में भी कई सारे बैंड्स लाई करते हैं। ठीक है, जैसे एक पूरे टोटल, यहाँ पर देखो, एक पूरे टोटल आपके इसमें एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में आपके कई सारी वेव्स लाई कर रही हैं। ठीक है, अलग अलग डिफरेंट टाइप की वेव्स लाई कर रही हैं। ठीक है, सिमिलरली जो एक पर्टिकुलर माइक्रोवेव है, उसमें भी आपके डिफरेंट बैंड्स जो हैं वो लाई करते हैं। अब वो कौन से बैंड्स हैं वो हम यहाँ पे अगले स्लाइड में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखो, तो वो ये जो 1 mm से लेकर 1 m के बीच में क्या है, आपके सबसे पहला जो बैंड लाई करता है वो है पी बैंड। पी बैंड जो है उसकी वेवलेंथ है 30 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर तक। उसके बाद आपका जो अगला बैंड जो लाई करता है वो है एल बैंड। एल बैंड की आपकी वेवलेंथ है 15 सेंटीमीटर से 30 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है आपका एस बैंड। ठीक है, वो है 7.5 सेंटीमीटर से 15 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है आपका सी बैंड।
ठीक है, और इसमें आपका 3.75 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्या है आपका एक्स बैंड। एक्स बैंड है आपका 2.4 सेंटीमीटर से 3.75 सेंटीमीटर। नेक्स्ट लास्ट है आपका के बैंड, ठीक है, 0.75 सेंटीमीटर से 1.1 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये जो है आपके 6 बैंड्स जो हैं, 6 बैंड्स आपकी माइक्रोवेव जो रेडिएशन है उसके अंदर ये 6 बैंड्स आपकी लाई करती हैं, ठीक है, मौजूद हैं, ठीक है। और जब हम माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग करते हैं तो उसमें अक्सर हम लोग क्या करते हैं, उसमें इनमें से ही किसी एक बैंड पे का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें ज़्यादातर जो बैंड यूज़ होता है वो होता है एल बैंड का इस्तेमाल, ये होता है आपका सी बैंड का इस्तेमाल, ठीक है। ये दोनों में जो होती है स्पेशल क्वालिटीज़ होती हैं कि ये लोग क्या है डस्ट को, स्नो को, स्मोक को, ठीक है, बहुत आसानी से पेनिट्रेट कर पाते हैं। तो आपका जो माइक्रोवेव में आपका जो इस्तेमाल होता है वो एल बैंड का और सी बैंड का इस्तेमाल ज़्यादा होता है, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई होगी कि ये फर्दर सब डिवाइडेड है बैंड्स में, सब डिवाइडेड है अलग अलग वेवलेंथ्स में, ठीक है। ये बात आपको पूरी क्लियर हो गई होगी। अब आप ये देखिए, माइक्रोवेव जो आपकी माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग होती है वो आप कंडक्ट करा सकते हो दोनों प्लेटफॉर्म से, चाहे तो आप सैटेलाइट प्लेटफॉर्म से भी आप उसे कंडक्ट करा सकते हो और एरोप्लेन प्लेटफॉर्म से भी कंडक्ट करा सकते हो। मैंने शुरुआत में आपको बोला था कि आप प्लेटफॉर्म्स वाली वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है, प्लेटफॉर्म्स और सेंसर्स वाली वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है, इससे आपको प्लेटफॉर्म का कंसेप्ट थोड़ा क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे मैं डिफाइन नहीं करूँगी प्लेटफॉर्म्स क्या होते हैं, ठीक, और सेंसर्स को भी मैं बेसिकली शॉर्ट में ही डिस्कस करूँगी, ज़्यादा डिटेल में नहीं डिस्कस करूँगी, ठीक है। टाइप्स ऑफ माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग में जो हमारी एक्टिव और पैसिव्स आती हैं, क्योंकि मैं उसे लेक्चर 4 के जो सेकंड पार्ट है सेंसर्स वाला उसमें मैं डिस्कस कर चुकी हूँ, राइट। सो शुरुआत करते हैं यहाँ पर। तो आपका जो माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग होते हैं उसे आप सैटेलाइट से भी परफॉर्म कर सकते हो और एरोप्लेन से भी परफॉर्म कर सकते हो। माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग जो है वो आपकी 2 टाइप की होती है। यहाँ पे सुनना, 2 टाइप की माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग होती है, एक्टिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग, पैसिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग, ठीक है, सुन रहे हो आप लोग, एक्टिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग एंड पैसिव माइक्रोवेव। एक्टिव माइक्रोवेव जो रिमोट सेंसिंग होती है उससे आप लोग चाहे तो सैटेलाइट से भी कर सकते हो और एरोप्लेन से भी कर सकते हो। अभी बताऊंगी कि एक्टिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग क्या होती है, नेक्स्ट स्लाइड में मैं वही समझाऊंगी आपको, अभी सिर्फ सुन लो, ठीक है, कि जो एक्टिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग होती है उसे आप सैटेलाइट के थ्रू भी करा सकते हो और एरोप्लेन के थ्रू भी करा सकते हो, ठीक है। और जो आपकी ये जो पैसिव होती है, पैसिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग जो होती है उसको आप लोग जनरल तौर पर आप लोग क्या करते हो, सैटेलाइट से ही परफॉर्म करवाते हो, सैटेलाइट से ही, मतलब उसमें आप लोग एरोप्लेन के थ्रू आप लोग नहीं करते हो, सिर्फ सैटेलाइट के थ्रू, सैटेलाइट में माइक्रोवेव सेंसर्स लगाकर आप इससे मतलब परफॉर्म करते हो, ठीक है। अब बात है कि पैसिव में हम लोग क्यों नहीं एरोप्लेन का इस्तेमाल करते हैं। पैसिव में हम लोग इसलिए इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि जो पैसिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग है इसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं एटमॉस्फेयर, जो अर्थ का जो एटमॉस्फेयर है उसके डेटा को कलेक्ट करने के लिए, अर्थ के सरफेस के डेटा को कलेक्ट करने के लिए नहीं, अर्थ के जो एटमॉस्फेयर है उसका डेटा कलेक्ट करने के लिए। सो अगर आपको एटमॉस्फेयर से रिलेशन से डेटा कलेक्ट करना है, आई मीन एटमॉस्फेयर का डेटा कलेक्ट करना है, तो ऑफ कोर्स आपको कोई भी चीज़, जो भी आपके जो सेंसर है उसे आपको एटमॉस्फेयर के बाहर यानी स्पेस में प्लेस करना पड़ेगा, स्पेस में रखना पड़ेगा, तभी तो आप एटमॉस्फेयर के बारे में डेटा कलेक्ट कर पाओगे, ठीक है। अगर आप एटमॉस्फेयर, सपोज प्लेन तो आपके एटमॉस्फेयर में ही उड़ेगा ना, तो आप एटमॉस्फेयर का डेटा अच्छे से नहीं कलेक्ट कर पाओगे, ठीक है। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, सैटेलाइट का इस्तेमाल करते हैं अपने पैसिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग करने के लिए, क्योंकि उसमें हमारा मेन फोकस होता है आपके एटमॉस्फेयर के डेटा को कलेक्ट करने के लिए। इसीलिए हम अर्थ से बाहर सैटेलाइट पे माइक्रोवेव सेंसर को प्लेस करते हैं, लगाते हैं और उसके थ्रू हम लोग अर्थ के एटमॉस्फेयर का डेटा को एक्वायर करते हैं, राइट। इतनी बात क्लियर हो गई। तो अब फिर पढ़ लेते हैं, माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग आप सैटेलाइट और एरोप्लेन दोनों के थ्रू कंडक्ट करा सकते हो, बट जो पैसिव होती है वो आप क्या करते हो, मोस्टली जनरली आप सैटेलाइट के थ्रू ही उसे करवाते हो, ठीक है। अब बात करते हैं एक्टिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग क्या होती है, पैसिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग क्या होती है।
अब हम बात करेंगे पैसिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग और एक्टिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग के बारे में। तो सबसे पहले पैसिव देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, ये है आपका अर्थ सरफेस, राइट। दैट येलो थिंग, दैट येलो सर्कल इज योर सन, ठीक है, सोर्स ऑफ एनर्जी। ये जो आपको ब्लू ब्लू दिख रहा है, दिस इज सैटेलाइट। आई नो दैट इट्स क्वाइट फनी बट इट्स ओके, दिस इज सैटेलाइट, राइट। ओके, सो होता क्या है पैसिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग में कि इसमें क्या होता है कि जो आपका जो सन है वो आपका क्या करता है, अर्थ को इल्यूमिनेट करता है, ठीक है, रोशनी देता है। जैसा कि मैं बता चुकी हूँ, सन में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन मौजूद होती हैं, ठीक है। तो इसमें सारी वेव्स, जितनी भी वेव्स हैं, गामा, एक्सरेज, अल्ट्रावायलेट रेज, विजिबल रीजन, इंफ्रारेड, ठीक है, आपका माइक्रोवेव और रेडियो वेव, ये सारी चीज़ें प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। और ये जो आपकी सैटेलाइट होती हैं, उस पर क्या होता है, उस पर सेंसर्स लगे होते हैं। क्या लगे होते हैं? उस पर सेंसर्स लगे होते हैं। वो जो सेंसर्स होते हैं वो सेंसिटिव होते हैं माइक्रोवेव के लिए। सेंसिटिव होना माइक्रोवेव के लिए कहने का मतलब ये है कि वो क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ माइक्रोवेव जो भी इमिट हो रही होती है उसी को रिकॉर्ड करते हैं। सिर्फ माइक्रोवेव वाली जो वेवलेंथ रीजन है 1 मिलीमीटर से लेके 1 मीटर तक के रीजन को ही वो सिर्फ क्या करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं। यहाँ पर देखो, तो अब क्या हो रहा है, अर्थ से इमिट होकर जाती हैं इन सेंसर्स के पास, ठीक है। और ये कौन सी वेवलेंथ होती हैं, माइक्रोवेव वाली होती हैं, जो कि कहाँ से कहाँ तक होती हैं, 1 मिलीमीटर से लेकर 1 मीटर तक, ठीक है। इतने ही बीच के वेवलेंथ को जो है ये क्या करता है, रिकॉर्ड करता है सेंसर। अब बात है कि पैसिव इसलिए होता है क्योंकि ये जो सेंसर है, माइक्रोवेव सेंसर है, इसके पास खुद की कैपेबिलिटी नहीं होती है कि वो खुद अर्थ सरफेस को इल्यूमिनेट कर सके। वो कहीं ना कहीं एक्सटर्नल सोर्स, माने कि सन की लाइट पर डिपेंडेंट होता है। इसीलिए हम इसे पैसिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग कहते हैं, राइट। आई होप इतना क्लियर हो गया होगा। अब बात करने वाले हैं हम एक्टिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग के। एक्टिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग में भी सिमिलर डायग्राम है। दिस इज योर अर्थ सरफेस and that one is satellite, right? So अब क्या करता है, जो आपकी सैटेलाइट होती है इस पे भी सेंसर्स लगे होते हैं, पर एक्टिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग में आपको क्या करते हैं, एक्सटर्नल सोर्स की जरूरत नहीं पड़ती है। मतलब कि आपको सन की इसमें जरूरत नहीं पड़ती है। इसमें क्या होता है, ये जो होती है आपके जो सेंसर्स होती है, सैटेलाइट पे सेंसर्स होते हैं, वो क्या करते हैं, खुद के सिग्नल्स को भेजते हैं, खुद के माइक्रोवेव सिग्नल्स को भेजते हैं। सिंपल समझ लो, ठीक है, खुद के माइक्रोवेव सिग्नल्स को भेजते हैं। उसके बाद क्या होता है, ये जो है उसके बाद दोबारा से ये जो होती है एमिट होकर वापस से सेंसर्स क्या करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं, जो भी रिफ्लेक्ट होती है और जो भी एमिट होती है, ठीक है, अर्थ सरफेस से, उससे क्या करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं। इसमें मतलब ये बिल्कुल डिपेंड नहीं होते हैं आपके एक्सटर्नल सोर्स पे, ठीक है। ये खुद ही अपने खुद के सिग्नल्स भेजते हैं, माइक्रोवेव सिग्नल्स भेजते हैं और खुद ही के और वही रिफ्लेक्टेड माइक्रोवेव सिग्नल्स को रिकॉर्ड कर लेते हैं, ठीक है। तो ये डिफरेंस होता है आपके एक्टिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग में और पैसिव माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग में, राइट। सो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। अगली वीडियो में हम इस माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग के एप्लीकेशन पोर्शन को डिस्कस करेंगे, राइट। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर कोई डाउट होता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते